आपके सामने पहला राउंड सीजन का पार करने जा रहे हैं। एंग्री बर्ड्स सीजन फर्स्ट राउंड। ये आप वीडियो देखें, इससे आपको कुछ पता लगेगा। ये जो मोटू है ये इनके अंडे चुरा के भाग जाता है। हाँ, इसलिए उसको मारना पड़ता है। ये ऐसे पकड़ेंगे, हम ऐसे मारेंगे नीचे वाले हिस्से पे, वो खुद ही गिर के मर जाएगा। अब ये पहला राउंड मुकम्मल हो गया। ये मेरे सारे बच गए।